પંદરમી ફેબ્રુઆરીથી ફરજિયાત હેલ્મેટ કાયદો લાગુ થઈ રહ્યો હોય જેને લઈને લોકોમાં જાગૃતતા લાવવા માટે સુરત પોલીસ કમિશનર કચેરીથી એક જાગૃતતા રેલીનું આયોજન કરાયું હતું રાજ્યભરમાં આગામી પંદરમી ફેબ્રુઆરીથી ટુ વ્હીલર ચાલકો માટે ફરજિયાત હેલ્મેટ પહેરવાનો કાયદો લાગુ કરાનાર છે ત્યારે શહેરીજનોને ખાસ અપીલ કરવા અને શહેરીજનોમાં જાગૃતતા આવે તે માટે સુરત શહેરના અલગ અલગ વિસ્તારોમાંથી બસો જેટલી મોટરસાયકલો સાથે બાઇક રેલીનું આયોજન કરાનાર છે तो सूरतनाथ फालायंस पुलिस कमिश्नर कचहरी खाती थी पर एक हेलमेट अंगेनी जागरूकता रैली थी जन सूरत पुलिस कमिश्नर ने प्रस्थान करा दी थी हेलमेट सभी को पता है कि जो टू व्हीलर चलाने वाले उनकी सेफ्टी के लिए कितना जरूरी है सन 2024 में हम लोग देखा कि हमारे 300 तो लोग तो तो लो से खास तौर जो देसूरी रोड पर उसमें आधे तो लोग सिर्फ बिना हेलमेट के जो लोग थे बाइक पे उनकी हुई जो लोग हेलमेट पहने थे उनका शरीर के दूसरे भागों में इंजरी हुई लेकिन सर सलामत होने की वजह से उनकी जिंदगी बच गई और जब हम लोग देखते हैं उनके घर परिवार में मिलने जाते हैं तो घर की हालत एक लगता है खास के हेलमेट पहने होते तो उनकी जिंदगी और इनके परिवार की सलामती रह जाती है उसी आशय के साथ हम लोग आज बाइक रैली कभी का आयोजन कर रहे हैं जिसमें सारे हमारे पुलिस अधिकारी कर्मचारी बाइक लेके शहर में अलग अलग रूट पे जाएंगे और कई जगह वहाँ पर सोसाइटी विस्तार की तरफ से एनजीओ की तरफ से हेलमेट का वितरण भी, भी रखा गया तो हेलमेट का वितरण भी करेंगे सभी सरकारी कर्मचारियों के ऊपर भी दिन दिनों से दिन के कर रहे हैं। जैसे की ऊपर उनमें हो गया बहुत खुशी की बात है हम यही चाहते हैं कि हमारी प्रजाजन रोड के ऊपर किसी का खून निकले और सभी लोग हेलमेट पहने सूरत सहित राज्य भर में आगामी कराना का ત્યારે લોકોએ પોતાનું જીવનની રક્ષા માટે હેલ્મેટ પહેરવું જોઈએ તેવી અપીલ કરાઈ રહી છે બ્યુરો રિપોર્ટ જી24 ન્યૂઝ